आज ही डाउटनेट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड नाउ। यस स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि इफ हार्ट साउंड रिकॉर्डिंग एंड ईसीजी आर सुपर इम्पोज द फर्स्ट हार्ट साउंड वुड अकर्स। तो देखते हैं बेटा, ईसीजी में हम लोगों को पता है कि ये पी वेव हो गई, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स हो गया और ये टी वेव हो गई। तो पी क्यू आर एस एंड टी, जिसमें हमको पता है कि पी वेव जो रिप्रेजेंट करती है वो एट्रियम डीपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करती है, मतलब एट्रियम कॉन्ट्रैक्शन को रिप्रेजेंट करती है, एट्रियम डीपोलराइजेशन। ठीक है। जो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है वो रिप्रेजेंट करता है वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है। और जो टी वेव है, टी वेव रिप्रेजेंट करती है वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन, वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन। ठीक है। तो यहां पे क्या पूछा है, द हार्ट साउंड रिकॉर्डिंग एंड ईसीजी आर सुपर इम्पोज द फर्स्ट हार्ट साउंड वुड अकर्स। तो वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, तो बिगनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन के टाइम पे हमको पता है कि कौन सी साउंड आती है बेटा, फर्स्ट साउंड आती है S1 साउंड आती है। ठीक है। S1 साउंड आती है जो कि साउंड होती है लब। ठीक है। ये किसकी वजह से होती है, ड्यूरिंग द ventricular depolarization closure of AV valve, due to the closure of AV valve। और जो सेकंड साउंड आती है वो जस्ट आफ्टर द बिगनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन, मतलब वेंट्रिकुलर डायस्टोल के टाइम पे स्टार्ट होती है वो साउंड, जिसको बोलते हैं S2 साउंड। ठीक है। और ये जो साउंड होती है डब की साउंड होती है, एंड इट इज ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वॉल्व, सेमिल्यूनर वॉल्व। तो आई थिंक मेरे हिसाब से ये सब बिल्कुल क्लियर है कि फर्स्ट हार्ट साउंड इज अकर्स ड्यूरिंग द क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स। क्यू आर एस जब कॉम्प्लेक्स होता है, जस्ट आता है, तो जस्ट बिफोर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, क्योंकि क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स के टाइम पे वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन इनिशिएट होता है, मतलब वेंट्रिकुलर सिस्टोल इनिशिएट होता है। तो जस्ट बिगनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल फर्स्ट हार्ट साउंड आता है लब साउंड। तो इसलिए यहाँ पे ऑप्शन थर्ड इज द राइट ऑप्शन। क्लास 6 से 12 से लेके नीट, IIT, जेईई मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।